तो मैं डॉक्टर इसके आप लोग लिए दवा लेके आया हूँ, फेंसिडिल डीएक्स सिरप। बहुत अच्छी दवा है, एबार्ट कंपनी की है। इसको दिन में 3 बार पिए। छोटे बच्चे 6 महीना बच्चे को आप 1.5 ml 2 ml दे सकते हैं, 1.5 ml। और 5 साल बच्चे को 5 साल बच्चे को 4 ml, उस आदमी को 10 ml दे सकते हैं। 12-13 साल बच्चे को 7 ml 6 ml दे सकते हैं। जैसा वेट है उस हिसाब से आप दवा दे सकते हैं। खांसी बहुत पुरानी हो उसमें भी आप सूखी खांसी में दे सकते हैं। इसका वर्क बहुत अच्छा है। अगर आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाइक सब्सक्राइब कर लें। और इसका वर्क बहुत अच्छा है, फेंसिडिल डीएक्स सिरप। इसको दिन में 3 बार यूज करें, खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। और इसमें डेक्टामेथा इसका जो है बहुत अच्छी दवा है। ये जो है 95 रुपये में मिलती है। आप कहीं भी मेडिकल से खरीद सकते हैं। डेट का ज़रूर ध्यान देना है। और खुलने के बाद दवा 21 दिन से 23 दिन तक आप पिला सकते हैं, उसके बाद नहीं पिला सकते हैं। इसी के साथ मैं अपनी बारी समाप्त करता हूँ। ये मात्र 100 ml में होता है, इससे छोटा 60 ml में आता है। आपकी जो पसंद हो वो यूज कर सकते हैं, छोटा बड़ा। इसी के साथ मैं अपनी बारी समाप्त करता हूँ। नमस्कार।